नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं। स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ टिप्स में। दोस्तों, आज मैं आपको बुखार, सर्दी, खांसी जैसे बीमारियों के उपचार के बारे में बता रहा हूं। दोस्तों, आज मैं 1 साल से 10 साल के बच्चों के बुखार, सर्दी, खांसी जैसे बीमारियों के दूर करने के उपाय बता रहा हूं। दोस्तों, सबसे पहले आप अगर बच्चे का बुखार है तो आप सबसे पहले थर्मामीटर, ये है थर्मामीटर, सबसे पहले ये थर्मामीटर लेके आप बच्चे का बुखार चेक कर लेंगे, आपके बच्चे में बुखार कितना डिग्री है। जी हाँ दोस्तों, अगर 100 डिग्री है तो ठीक है। अगर 100 डिग्री से ऊपर है तो आप अपने बच्चे को सबसे पहले क्या कहते हैं, ठंडे पानी से पैर हाथ धो दें और कपार पे क्या कहते हैं, ठंडे पानी में भिगोकर सूती कपड़ा का पट्टी दे दें और देखें कि आप धीरे धीरे बुखार उसका कम हो रहा है तो आप उसको जैसे अगर सिर्फ बुखार है तो जी हाँ दोस्तों, ये कॉम्बीफ्लाम सिरप है। इसे आप अगर 1 साल बच्चा है तो 1 ml दवाई पिला दीजिए। जी हाँ दोस्तों, आपका बच्चे का बुखार धीरे धीरे कम हो जाएगा। साथ में जी हाँ दोस्तों, ये क्लेवम ड्राई सिरप है, ये भी आप घोल के 1 ml पिला देना है। जी हाँ दोस्तों, आपका बच्चे का बुखार धीरे धीरे छूट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बच्चा का बुखार जैसे ही छूट जाए तो आप कॉम्बीफ्लाम दवाई जो है रोक दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर बच्चे को सिर्फ खांसी है तो आप ये चेरी कप LS, जी हाँ दोस्तों, 1 ml दे दीजिएगा और क्लेवम ड्राई सिरप 1 ml दे दीजिएगा। अगर आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, बुखार तीनों है तो आप जो है ये सिनारेस्ट सिरप जो है बहुत ही अच्छा दवाई है, ब्रांड का है, और ये दवाई भी आप 1 ml दे दीजिएगा। उसके साथ में आप ये क्लेवम ड्राई सिरप है, इसे आप 1 ml दे दीजिएगा। आपके बच्चे का बुखार, सर्दी, खांसी दूर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको इसका विधि बता रहा हूँ। 1 साल बच्चे का 1 ml, 2 साल बच्चे को 2 ml, 3 साल बच्चे को 3 ml, इसी तरह 10 साल बच्चे को 10 ml, 5 साल बच्चे को 5 ml आपको पिलाना है। जी हाँ दोस्तों, ये पिलाने के बाद आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। जब बच्चा आपका बुखार से छूट जाए तो 3 दिन दवाई चलाइएगा, उसके बाद बुखार का दवाई बंद कर दीजिएगा और ये एंटीबायोटिक जो क्लेवम ड्राई सिरप जो है इसे आप चलने दीजिएगा, और जब ख़त्म हो जाए तो कोई बात नहीं है। जी हाँ दोस्तों, साथ में आपको कुछ परहेज करना होगा, जैसे बच्चे को केला, दही, फ्रिज का कोई भी सामान नहीं खिलाना है। इससे आपके बच्चे को सर्दी, खांसी जैसे बीमारी है, बुखार आपका जल्दी नहीं छूटेगा। आप परहेज कीजिएगा तो आपका बच्चे जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। जैसे डेली स्नान नहीं कराना है बच्चे को, और ठंडा पानी भी ज़्यादा नहीं पिलाना है। जी हाँ दोस्तों, अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, और बगल में बेल का बटन है उसे भी आप दबा दें, ताकि आपको मेरा नेक्स्ट वीडियो आसानी से मिल सके और अपने से आप घर बैठे अपने बच्चे को उपचार कर सके। ये दवाई आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, और आपके बच्चे ठीक हो गए तो कमेंट में ज़रूर कहिएगा। जी हाँ दोस्तों, धन्यवाद।